मिलिए दुबई में रहने वाले अनार ड्रीम से। इनके पास इतना पैसा है कि इनके घर पैसों के भरे कंटेनर भर कर आते हैं और इसके घर के गार्डन से लेकर अंदर तक जमीन पर पैसा कचरे की तरह पड़ा रहता है। और ये बंदा पैसों के साथ नाचता है और पैसों पर ही सोता है और बचा हुआ पैसा बाहर उड़ा देता है। आखिर इसके पास इतना पैसा आता कहाँ से है? दोस्तों, दरअसल ये बंदा रशिया का बहुत बड़ा सिंगर है, इसलिए इसके पास इतना पैसा है और अब ये अपना पैसा लोगों को दिखाकर और पैसा कमाता है। सिर्फ यही नहीं बल्कि ये दुबई के गरीब लोगों को पैसा देकर उनकी मदद भी करता है और हम इस अच्छे काम के लिए एक लाइक भी नहीं कर सकते।